हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं जैमी और आज हम बनाएंगे मटर पनीर सिगार्स। इसके लिए सबसे पहले एक नॉनस्टिक पैन में हम ऑयल गरम करेंगे। इसमें डालेंगे फाइनली चॉप किए हुए अनियंस को 2 से 3 मिनट के लिए भून लेंगे, जब तक कि ये हल्के से ट्रांसल्यूसेंट हो जाए। इनको गोल्डन नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा पकाना है। इसके बाद इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का पेस्ट और नमक स्वाद के अनुसार। सारी चीज़ों को एक बार मिक्स कर लेंगे और 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे, जब तक कि मसाला अच्छे से पक जाए। बाद में इसमें डालेंगे क्रश किए हुए मटर के दाने, जिसे मैंने फूड प्रोसेसर में क्रश किया हुआ है। आप चाहें तो चिली कटर में भी इसे क्रश कर सकते हैं। मसाले के साथ अच्छे से मिलाने के बाद इसे ढक के 15 से 20 मिनट के लिए हम पकाएंगे और बीच में 4 से 5 बार हिलाएंगे ताकि वो नीचे लग ना जाए। मेरी मटर की स्टफिंग रेडी हो चुकी है। एक बार इसे मिक्स करके गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। चलिए, अब ये बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे आ गई है, तो इसमें मैं डालूँगी ग्रेट की हुई चीज़ आप बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं। इसमें डालेंगे ग्रेट की हुई पनीर और बाद में डालेंगे गरम मसाला। सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी ये स्टफिंग आप समोसे में भी यूज़ कर सकते हैं और इसका पराठा भी बेल सकते हैं। सिगार बनाने के लिए मैं रेडीमेड स्प्रिंग रोल की शीट यूज़ कर रही हूँ, जिसे मैं 2 पार्ट में डिवाइड कर लूँगी और उसके 2 ट्रायंगल्स बना लूँगी। स्टफिंग भरेंगे इसमें। स्टफिंग भरने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। चलिए, इसे फोल्ड कर लेते हैं और इसे सिगार का शेप दे देते हैं और गेहूं के आटे की स्लरी बनाई है वो लगा के इसे स्टिक कर लेंगे ताकि वो अच्छे से सिक्योर हो जाए। इसी तरह से मैं बाकी के सिगार भी रेडी कर लूँगी। चलिए, तो अब इसे डीप फ्राई करते हैं। आप चाहे तो इसे बेक भी कर सकते हैं 200 डिग्री सेंटीग्रेड पे 5 to 7 मिनट्स। उस पर हल्का सा तेल ज़रूर लगाइएगा। इसे हम डीप फ्राई करेंगे जब तक ये एकदम गोल्डन और क्रिस्पी हो जाए। सिगार्स रेडी है, इन्हें एब्जॉर्बेंट पेपर पे निकाल लेंगे। इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ उसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।